नमस्कार मी स्नेहल बनकर मी मराठी चॅनेलवर आपलं स्वागत आहे नजर टाकूयात आजच्या मुख्य घडामोडी असलाकुम नमस्ते सतरी अकाल मैं रुबीना काजमी हड़पसर विधानसभा आम आदमी पार्टी आप देख सकते हैं ये अशोका म्यूज के आगे का जो रोड है ये पूरी तरह से कई दिनों से कई खड्डे हैं और यहाँ पर हड़पसर विधानसभा में दो दो नेता होने के बावजूद भी आमदार होने के बावजूद भी सड़क की हालत क्या है क्या इंतजार हो रहा है कि कई कुछ बड़ा हादसा हो उसके बाद एक्शन लिया जाएगा मेरे साथ मेरे अशोका न्यूज के कई भाई जुड़े हुए हैं आप उनसे पूछिए कि हम किस तरह की परेशानियां फेस शेख जो इवन मैं भी रहे है, मैं गिर गया। लेकिन कोई ऐसा एक्शन हुआ नहीं है बस आते हैं लोग और ऊपर जो, जो डांबर उम्बर का, का काम करते हैं और चले जाते हैं इस वजह से काफी खड्डा हो रहा है यहाँ पर जिससे कोई इलाज नहीं हो रहा है ये दो दो इधर कॉर्पोरेटर रहने के बावजूद भी उनका यहाँ कुछ चल नहीं रहा है पता नहीं क्यों हो रहा है आई नो आ, मैं वजीर काजमी न्यूज से मैं देख रहा हूँ कि ये मेन रोड होने के बावजूद पूरा सिटी में ट्रैफिक जाता है आगे कॉलेज है या सिटी के ये खड़ी मशीन साइड के या इधर के ऊपर के काफी बस्तियों के लोग सिटी में जो जाते हैं उनको प्रॉब्लम होती है कब एक्सीडेंट हो जाए कब गाड़ी स्लिप हो जाए किसी को नहीं ये गली का रास्ता नहीं जबकि मेन रोड है अगर ये मेन रोड भी सही से सर्विस नहीं दे पा रहे रिपेयरिंग नहीं कर रहे दो दो पार्टियों के यहाँ पे आमदार खासदार होने के बावजूद बड़े बड़े नेता हैं। अगर मेन रोड पे भी ये काम नहीं कर पा रहे तो क्या खाली वोट मांगने के लिए इलेक्शनों के टाइम पे ये आएंगे कि हमको वोट दो और हमको जिता के लाओ क्या और हम इतना टैक्स भरते रोड टैक्स भरते हैं सोसाइटी का टैक्स भरते हैं गाड़ियों का टैक्स भरते हैं उसके बावजूद भी अगर फैसिलिटी नहीं तो टैक्स किस लिए दिया जाए ठीक है तो देखिए अगर फैसिलिटी नहीं तो टैक्स नहीं मैं सरकार से यही मांग करूंगा कि टैक्स मांगने से पहले हमको सर्विस दो रोड टैक्स है गाड़ी का टैक्स है गाड़ी की कॉस्ट से ज्यादा टैक्स लिया जा रहा है रोड पर टैक्स लिया जा रहा है हमसे इतने इतने टैक्स लगाए जा रहे हैं हम पे फैसिलिटी क्या दी जा रही है तो मैं यही मांग करूंगा अगर फैसिलिटी नहीं तो टैक्स नहीं बस ठीक है जैसा अपन बगू सकते तो मोटा प्रमाणा गड्ढे आए थे आप घात होने से वाट बघताय का महानगरपालिका असा प्रश्न आम आदमी पार्टीकडून या ठिकाणी होतोय या ठिकाणी जे पुरुष मंडळी आहेत ते नोकरीवर जाताना कसं कसं ते ऍडजस्ट करतात ते महिला या ठिकाणी आहेत यांना काय त्रास सहन करावा लागतोय ते आपण परत त्यांना एकदा विचारूया आपको खुद जाते हैं? दो जी हाँ मैं टू व्हीलर भी, भी इस्तेमाल करती हूँ और जब मैं यहाँ से जाती हूँ रोड क्रॉस करती हूँ देखिए कई दफा खड्डे हमारी गाड़िया हो जाती है हमें डर लगता है कि हम कहीं गिर जाए कुछ हो जाए तो उसका रिस्पॉन्सिबिल कौन है भाई बड़े बड़े नेता आते हैं जब आपका इलेक्शन का टाइम आया आपने वोट बनाया कोई नेता यहाँ पे आके रोड बना रहा है रोड कौन बना रहा है एक आम आदमी बनाता है रोड और इसलिए अब क्या हम लोगों ने आम आदमी पार्टी ने ये तय किया है कि महाराष्ट्र में हम लोग इलेक्शन लड़ेंगे जब सब काम हम करना है तो हम लोग टू एटी एट जो मतदार संघ है उसके अंदर हम लोग हमारा कैंडिडेट खड़ा करेंगे और हम लोग जो है पूरे जोर शोर से इलेक्शन लड़ेंगे और जीतेंगे और ये जितनी भी भ्रष्ट सरकार है इन सबको जो है आउट करेंगे जैसा आप है की आम आदमी पक्ष आक्रामक भूमिका या टिकाने हडपसर मतदारसंघाचे जे पदाधिकारी यांनी मानले आता आपल्या सोबत एक नागरिक आहे आपण यांना विचारूया की त्यांना काय त्रास सहन करावा लागत आहे नमस्कार काय ना आपलं तुकाराम शिंदे सो बात की एक बात कारभारी बांधला हडपसर विधानसभेमध्ये आमदार चेतन तुबे पाटलांनी काय काम केलेलं त्यांनी ते दाखवून द्यावं हो। आणि जे खड्डे जे बघतोय आपण इथून पूर्ण या रोडच्या परिसरामध्ये तर एक गाडी सरळ जात नाहीये म्हणून एकतर इथे योगेश टिळेकर विधान परिषदेचे आमदार आहेत आणि खाली विधानसभेचे आमदार आहेत त्या दोघांनी पण काय काम करतात त्यांनी दाखवून द्यावं आणि विधानसभेला त्यांनी मतदान मागायलाही यावं लोकांकडून एवढंच अपेक्षा आहे जस आपण बघताय की इकडचे नागरिक तर झालेले आहेत अशोका न्यूज सोसायटी मधून आपण जसं बाहेर पडतो तसे आ, हे गड्डे आहेत या ठिकाणी आपण बघू शकता की कसे मोठमोठे गड्डे आहेत आणि गाड्या कसे गड्डे चुकून जात आहेत रोड सरळ नाहीये बघा आता या ठिकाणी अपघात होता होता थोडा वाचलेला आहे आणि हे बघा गाड्या गड्ड्या वाचून चाललेल्या आहेत आणि नागरिकांना जो नागरिक टॅक्स है, कर भरून सुद्धा नागरिकांना चा, चांगली सुविधा नाही चांगलं त्यांना रस्ते नाही म्हणून आता बघा हे काका पण आता गटे चुकून कशे आपली गाडी चालवत आहेत म्हणजे हातावर जीव घेऊन लोकांना या ठिकाणी जावं लागतंय आणि अशी परिस्थिती या ठिकाणी आहे नागरिक खूप त्रास झालेला आहे तर राजकारणी जे लोक आहेत त्यांना जा कधी येणार हे पाहण्यासारखी गोष्ट आहे आपल्यासोबत अशोक अजून आधुनिक कोंडव्याचे नागरिक आहेत हाजी साहेब आपल्यासोबत आहेत अजीत साहबन से अपन चर्चा करना आ आपको तो क्या कहेंगे अभी बारिश की हालत में रोड की जो हालत है रोड के बारे में देखो ना अभी हमारे ऐसे बड़े उम्र के लोग अगर यहाँ से निकले और एक आधे घंटे में अगर गाड़ी गिर गई तो हमारे आत्मा को लगा तो जल्दी तैयार होने वाले नहीं हम हमारी उम्र के हिसाब से तो कम से कम रोड के ऊपर थोड़ा ध्यान देना चाहिए तो पुणे महानगर पालिका या और यहाँ के पॉलिटिशियन को आप क्या आप मैसेज देना चाहेंगे हमारी रिक्वेस्ट है खाली उनसे कि भाई ये थोड़ा सा ख्याल करो बड़ी उम्र के लोगों का और रास्ते के ऊपर थोड़ा सा ध्यान दीजिए हम अशोक म्यूज में रहते हैं छब्बीस साल हो गए मेरे को फ्लैट लेके वो हिसाब से अभी जो हिसाब से जो रोड का हाल है उस थोड़ा सा ध्यान देण्याची आम्हाला कोई जसं हाजी ने सांगितलं की या ठिकाणी अम्ब्युलन्स आहे आधी शाळेची गाड्या वगैरे जातात तर यांना खूप त्रास सहन करावा लागतो आणि दुसरा म्हणजे की हा जो रोड तयार केलेला आहे तो एवढा लवकर खराब होतो कसा हा मोठा प्रश्न या थी ठिकाणी निर्माण होतो आणि रोड तयार केल्यानंतर कॉन्ट्रॅक्टर वर एक मेंटेनन्सची एक जबाबदारी असते साल दोन वर्ष वर्ष दोन वर्ष अशी जबाबदारी असते मेंटेनन्सची की जोपर्यंत एक वर्षात जर काही खड्डे पडले तर त्याची जबाबदारी असते कॉन्ट्रॅक्ट मध्ये तसं नमूद असतं तर तसं कॉन्ट्रॅक्ट महानगरपालिकेने केला आहे का जर केला असेल तर या रस्त्याची अशी बिकट अवस्था का झाली असा सवाल नागरिक या ठिकाणी विचारतायत